देखें आज हमारे ब्रेकफास्ट और लंच में क्या है। ब्रेकफास्ट में हमने बनाया था सूजी का बैटर बना के वेजीज डाल के इसमें ब्रेड में लगा के सेक दिया था, बट सूजी टोस्ट बनाया था। और सुबह की शुरुआत तो चाय के ही साथ होती है, चाय नहीं पिया तो फिर अधूरा सा ही लगता है। और बहुत यमी बना था, जितना दिखने में यमी लग रहा है ना, टेस्ट बहुत अच्छा था। और इसके साथ हमने एक ब्रेकफास्ट और एक नाश्ता बनाया था, वो पोहा। पोहा मेरे फादर इन लॉ को बहुत पसंद है, वो बहुत ही पसंद करते हैं, तो हमने ये भी बनाया था। लंच में बनाया था आज लौकी के कोफ्ते और उसको राइस के साथ ही बनाया। और ये विदाउट अनियन गार्लिक है ये, और राइस